देख गुजिया कभी भी देखिए, कभी भी तलें गुजिया तो गरम तेल में ना तलें, स्लो टू मीडियम हॉट ऑयल में तलें। वो क्या है कि अंदर तक गुजिया पकती नहीं है, खासतौर जो गुजिया के किनारे होते हैं ना वो मोटे रह जाते हैं जो हमने फोल्ड किए हैं, इसलिए ऑलवेज स्लो टू मीडियम हीट। अगर आप चाहते हैं कि आपकी गुजिया जो है फूली फूली रहे, एकदम गुब्बारे जैसे फूले, तो आपको पहले हमेशा स्लो में शुरू करना है ताकि गुजिया के अंदर हवा भरे और वो शेप ले ले। उसके बाद गैस को थोड़ा तेज़ कर दीजिए और लास्ट में निकाल लीजिए।